एक दिन किसान ने तोते से कहा, मुझे आम का जूस पीना है, जल्दी बना। तोता भागा भागा गया, पेड़ से आम तोड़े, मिक्सर में जूस बनाया और किसान को दे दिया। किसान सारा जूस पी गया, फिर बोला, बस पेट नहीं भरा। उसने तोते को पकड़कर हिलाया। तोता डर गया और जल्दी से आम का पेड़ लगा दिया। हर दिन पानी देता, बातें करता और पेड़ बड़ा हो गया। अब तोता खुशी खुशी आम तोड़ता, जूस बनाता, किसान पीता, हंसता, मजे करता। लेकिन इस बार तोते ने जूस में नींबू डाल दिया। किसान ने जैसे ही पिया, मुंह बिगाड़ लिया। तोता हंसकर बोला, अब लाइक सब्सक्राइब तो बनता है ना।